हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आरपी इंस्टेंट एंड वाइब्रेंट में। आज हम बनाने जा रहे हैं इफ़ेक्टिव तुलसी का काढ़ा, जो कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इंग्रेडिएंट्स हैं 2 कप पानी, 10-12 तुलसी के पत्ते, हाफ टी स्पून अजवाइन, 2 काले मिर्च, आधा इंच टुकड़ा अदरक का और एक टीस्पून गुड़ और एक टीस्पून हनी। हमने पानी को बॉईल होने के लिए रख दिया है और अब हम इसमें डालेंगे तुलसी के पत्ते, अजवाइन, अदरक और काली मिर्च को हमने कूट लिया है। अब ये भी हम इस पानी में डाल देंगे और इसके साथ ही हम 1 टीस्पून गुड़ भी डालेंगे और इस काढ़े को हम तब तक बॉईल होने देंगे जब तक ये 2 कप का 1 कप ना हो जाए। हमारा बॉईल हो रहा है, इसको बॉईल होते हुए 5 मिनट हो गए हैं। अब देखिए ये एकदम लगभग आधा हो गया है। अब हम गैस ऑफ करेंगे और इसे हम छान लेंगे। छानने के बाद हमारा काढ़ा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें मिलाएंगे 1 स्पून हनी। हनी ऑप्शनल है, अगर आपको चाहिए तो डालिए, नहीं तो गुड़ तो हमने डाला ही है। ये काढ़ा आप दिन में 3 बार भी ले सकते हैं, जिससे कोल्ड एंड कफ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। काढ़े को आप अपने घर पे बनाइए और इसका टेस्ट लीजिए और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।